चालू कर तो गाड़ी का अभी देखना भाई इसका आवाज़, इंजन का आवाज़ अभी चालू करना। थोड़ा ले देखो भाई, ये गाड़ी का हेड है, पिस्टन है और ये ब्लॉक भी है और ये दोनों क्रेन के चेम्बर है, लेफ्ट राइट वो भी देख रख रहा है। पूरा गियर है और क्रेन असेंबली है, ये क्लच असेंबली। ये करीब गाड़ी में ना 3 बार खुलने के बाद और जब क्रेन भी डल चुका है, असेंबली ब्लॉक पिस्टन भी असेंबली डाल चुके हैं, फिर भी इसका इंजन के साउंड टक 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 आ रहा है। आपको मैं सुनाया हूँ, एक बार और सुना रहा हूँ मैं, देखना भी चालू करते भाई। आप बताना क्या चीज़ का आवाज़ है। जबकि गाड़ी 3 बार खोल चुके, 3 बार नया लग गया, दोनों चेम्बर डाल चुके, दूसरे गाड़ी का नया गाड़ी का क्रेन भी। और 50 गाड़ी आप